क्या आप जानते हैं भारतीय रेलवे की डायमंड क्रॉसिंग, जहां से ट्रेनें पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण की ओर जाती है। यह नागपुर में स्थित डायमंड क्रॉसिंग है, जो दो रेलवे ट्रैक उत्तर दक्षिण की ओर जाते हुए और अन्य दो लाइनें पूरब पश्चिम की ओर जाकर एक चौकोर आकार की आकृति बनाती है, जिसे भारतीय रेलवे द्वारा डायमंड क्रॉसिंग का नाम दिया गया।